पेरेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल देवलिना's कॉर्नर फन लर्निंग। मैं देवलिना उम्मीद रखती हूँ कि आप और आपके बच्चे बहुत अच्छे हैं, हेल्दी हैं। आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ फोनिक साउंड ऑफ वावल्स के बारे में। टॉपिक की ओर बढ़ने से पहले मैं बोलूंगी, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना मत भूलिएगा ताकि मेरे चैनल के कोई भी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से पहुंच जाए। इस चैनल में मैं बच्चे से रिलेटेड वीडियोस डालती रहती हूँ, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और मेरा दूसरा और एक चैनल है इंडियन ब्लॉगर देवलिना, जो एक ब्लॉग चैनल है, उस चैनल को भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं टॉपिक की ओर। पेरेंट्स, आज का मेरा टॉपिक है फोनिक साउंड ऑफ वावेल्स। इस टॉपिक की ओर मैं बढ़ूंगी, लेकिन उससे पहले ये जानना जरूरी है कि फोनिक्स क्या है। फोनिक्स को मैं अगर आसान भाषा में आपको समझाऊं तो फोनिक्स बेसिकली कुछ भी नहीं है, ये एक टेक्निक या तरीका है जिस तरीके से आप अगर आपके बच्चे को किसी भी लैंग्वेज को सिखाएंगे तो बहुत ही जल्दी उसे सीख जाएगा। इंग्लिश भी एक लैंग्वेज है और इंग्लिश लैंग्वेज को रीड करने के लिए भी हमें फोनिक्स की मदद लेना पड़ता है। फोनिक्स बेसिकली एक साउंड है। इंग्लिश अल्फाबेट्स में टोटल नंबर ऑफ लेटर्स है 26 ए टू जेड। ये 26 लेटर का ही खुद का एक साउंड होता है, जैसे ए एप्पल, बी बॉल, सी कैट। इस तरह से आप अपने बच्चे को सिखाएंगे तो बहुत ही जल्दी इससे बोलना सीख जाएगा। लेकिन अगर आप अपने बच्चे को बोलेंगे ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, तो उसे सीखने में थोड़ा दिक्कत आ सकता है, क्योंकि वो बोल रहा है ए, लेकिन जब उसे प्रोनाउंसिएशन कर रहा है तो एप्पल बोल रहा है। बोल रहा है बी, लेकिन प्रोनाउंसिएशन कर रहा है तो बॉल, इस तरह से बोल रहा है। सी बोल रहा है, लेकिन जब उसे प्रोनाउंसिएशन करना पड़ रहा है तो बोल रहा है कैट। इसीलिए अगर फोनिक की मदद से आप अपने बच्चे को इंग्लिश अल्फाबेट्स को सिखाएंगे तो वो बहुत ही जल्दी उसे सीख जाएगा। जैसे ए एप्पल, बी बॉल, सी कैट, डी डॉग, इस तरह से। लेकिन आज मैं उस टॉपिक में बात नहीं करने वाली हूँ। आज मैं वावल्स की जो फोनिक साउंड है उसके बारे में बात करने वाली हूँ। ये 5 जो वावल्स है, ये पांचों वावल्स का ही 2 साउंड होता है। एक है शॉर्ट साउंड और एक है लॉन्ग साउंड। सबसे पहला वावल है ए। ए का शॉर्ट साउंड है ए। ए एप्पल, कैप, मैप। तो आप देख रहे हैं ए का शॉर्ट साउंड हो रहा है ए, और ए का लॉन्ग साउंड है ए। ए एम, एट, नील। तो ए का लॉन्ग साउंड हुआ ए। नेक्स्ट है ई। ई का शॉर्ट साउंड है ए। ए एक, एलिफेंट। और लॉन्ग साउंड क्या है? लॉन्ग साउंड है ई। ही, ईट, बी। तो ई का शॉर्ट साउंड है ए और लॉन्ग साउंड है ई। नेक्स्ट है आई। आई का शॉर्ट साउंड है ई। ई। एग्जाम्पल क्या है? इंक, इंक, इग्लू, इग्लू। और आई का लॉन्ग साउंड है आई। आई, आइस, आयरन, राइस। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है ओ। ओ, ओ का शॉर्ट साउंड है ओ। ओ, ऑरेंज, ओल। फिर लॉन्ग साउंड क्या है? लॉन्ग साउंड है ओ। ओल्ड, ओक, ओवल। तो ओ का शॉर्ट साउंड है ओ और लॉन्ग साउंड है ओ। यू का शॉर्ट साउंड क्या है? आह, आह।
अम्ब्रेला, आप। और लॉन्ग साउंड क्या है? यू, यू। यूनिवर्सिटी, ह्यूज, क्यूब। तो आपने देखा हर वावल का 2 साउंड हो रहा है। ए ई आई ओ यू, ये पांचों वावल का ही 2 साउंड है। एक है शॉर्ट साउंड और एक है लॉन्ग साउंड। तो पेरेंट्स, जब आप अपने बच्चे को इंग्लिश लेटर्स को रीड करना सिखा रहे हैं तो डेफिनेटली फोनिक की मदद से आपको सिखाना चाहिए। साथ ही साथ वर्ड्स का जो 2 साउंड है, एक है शॉर्ट साउंड और एक है लॉन्ग साउंड, ये भी आपको डिटेल्स में बता देना चाहिए ताकि किसी भी एग्जाम्पल को देख के बच्चे के मन में कोई भी कॉन्फ्यूजन क्रिएट ना हो। तो आज का मेरा टॉपिक तो इतना ही था। नई टॉपिक लेके मैं आगे की वीडियोस में आने वाली हूँ। आप मेरी वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और डेफिनेटली आप मुझे कमेंट कीजिए क्योंकि आपके साथ मेरा तो कनेक्शन कमेंट के द्वारा ही है। मैं सोच रही हूँ कि मैं जो बता रही हूँ वो आप तक पहुंच रहा है, लेकिन सच में क्या आप तक पहुंच रहा है वो तो मुझे पता चलेगा कमेंट के द्वारा ही ना। तो प्लीज मेरी वीडियोस पे कमेंट करना मत भूलिएगा, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। तो आप लोग खुश रहिए, खुश रखिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।